कहानी का नाम पृथ्वी का छींक। एक दिन सुबह सुबह सूरज मुस्करा रहा था, बादल झूम रहे थे और सब कुछ ठीक चल रहा था। तभी अचानक हाची पूरा आसमान हिल गया। पता चला पृथ्वी को सर्दी लग गई थी। गांव के लोग बोले, अरे ये क्या हुआ, मौसम क्यों पलट गया? पक्षी बोले, हमारा घर उड़ गया। मछलियां बोली, समुद्र में लहरें पागल हो गई है। तब चांद ने कहा, अरे पृथ्वी बहन, तुमने मफलर क्यों नहीं पहना? सूरज ने हंसकर कहा, लो, ये लो गर्मी की किरणें, गर्म हो जाओ। सान और जब पृथ्वी ने फिर से छींकने की कोशिश की, सबने मिलकर उसे ब्लेस यू कहा। ग्रिनिंग फेस विथ स्माइलिंग आइज डिजी। उस दिन से पृथ्वी ने सीख लिया, थोड़ा आराम, थोड़ा ध्यान, तभी रहेगी दुनिया में जान।